हेलो गाइज, वेरी वेरी वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल टेक्निकल इन वंस अगेन। सो गाइज, मैं लेकर आ गया एक नई वीडियो बहुत दिनों के बाद। और हाँ, मेरे आते सबसे पहले आप लोगों का क्वेश्चन ये होगा कि इतने दिन से कहाँ गए आप थे भाई। वीडियो बनाना मेरा फ़र्ज़ बनता है और मैं अपने फ़र्ज़ से मुकर रहा था। हाँ, इतना बातें सुनाने से पहले प्लीज़ मेरी सफाई सुन लीजिए। हाँ, सो बेसिकली मैं घर से थोड़ा सा बाहर था, इसी वजह से मेरा सेटअप जो था वो घर में था और इसी वजह से वीडियो नहीं बना पा रहा था। बट इतने दिन बाद में वीडियो मतलब मैं आ गया था 2-3 दिन पहले ही। बट मैंने एक चीज़ सोची कि चलो इतने दिन बाद वीडियो बना तो कुछ ना कुछ तो यूनिक और नया करना चाहिए। तो बस वही करने की तैयारी कर रहा था। और फाइनली आज की वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ, नहीं दिखाने वाला हूँ। क्या दिखाने वाला हूँ, चलिए दिखा के बताता हूँ क्या दिखाने वाला हूँ। तो यहाँ पे ये बहुत ही ज़्यादा भारी चीज़ मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूँ। इसमें क्या हो सकता है गाइस, आप लोग गेस कर सकते हो। बताओ ये क्या हो सकता है। ये गेस करिए। तो गाइस देखिए, इतना बड़ा बॉक्स देख के आप लोग तो इतना तो अनुमान लगा पा रहे होंगे कि कुछ बड़ी चीज़ है। हाँ, बिल्कुल बड़ी चीज़ है। तो ये क्या है, चलिए जिन लोगों ने गेस कर किया होगा उन लोगों को बता देता हूँ, जो लोग नहीं कर पाए उन लोग को बता देता हूँ। ये और कुछ नहीं है गाइस, ये एक्चुअली है रेड गियर का मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड जो मैंने हाल ही में ऑर्डर किया अमेज़ॉन से। और मैं इसको मैंने इसको यूज़ कर लिया है और मैंने इसको वापस से पैक कर दिया है आप लोगों को दिखाने के लिए कि मैंने इसको अनपैक कैसे किया था। सो आज मैं आप लोगों को अनपैक करके दिखाऊंगा इस मैकेनिकल कीबोर्ड को आप लोगों के सामने, और बताऊंगा कि किस तरीके से ये पैक होके मुझे मिला था, किस स्थिति में मिला था और किस स्थिति में अभी है। और इसको यूज़ करने से आप लोग क्या फील करोगे, क्या इसमें फीचर्स हैं। और सबसे बड़ी बात क्या है ना गाइस, ये बहुत ही कम कॉस्ट का कीबोर्ड है। मतलब अगर मैं बताऊँ 3000 के अंदर मैकेनिकल कीबोर्ड बेस्ट क्वालिटी वाला, तो इसके अलावा और आपके पास कोई और चॉइस नहीं हो सकता, सच बोल रहा हूँ। तो बहुत ही कमाल का कीबोर्ड है। चलिए मैं इसको अनबॉक्सिंग करके गाइस हम आ चुके हैं अपने अनबॉक्सिंग करने वाले टेबल पे। और गाइस अब मैं यहाँ पे आप लोग को दिखाऊंगा बॉक्स। तो बेसिकली मैंने क्या किया है यहाँ पे कि जो मैंने जब आपको कार्टून दिखाया था वीडियो के शुरुआत में, उस कार्टून से मैंने ये बॉक्स जो है कीबोर्ड का वो मैंने निकाल लिया है। और अब मैं करने जा रहा हूँ इसका अनबॉक्सिंग, यानी कि इस बॉक्स को मैं खोलने जा रहा हूँ। अच्छा, अब इस बॉक्स को खोलने से सबसे पहले आप लोगों के मैंने बहुत सारे सवाल चल रहे होंगे और इन सवालों का जवाब देना मेरा फ़र्ज़ बनता है। तो सवाल नंबर 1 में क्या है, तो सवाल नंबर 1 में ये है आप लोगों के पास कि ख़रीदा कितने में। यस गाइस, तो मैंने कितने में ख़रीदा, इसका जवाब ये है कि हाँ, ये कीबोर्ड एक्चुअली इसका ओरिजिनल प्राइस है 3999 रुपीज़, बट मैंने इसको ख़रीदा 2199 रुपीज़ में। हाँ बिल्कुल गाइस, मैंने इतने में ही ख़रीदा है, मैं झूठ नहीं बोल रहा। सो मैंने इतना कैसे बचा लिया पैसा। तो गाइस बेसिकली क्या है कि ये इसका ओरिजिनल प्राइस तो मैंने बता ही दिया 3999 रुपीज़ में मिलता है। लेकिन नॉर्मली इसका जो अमेज़ॉन से अगर आप ख़रीदते हो तो इसकी जो प्राइस अमेज़ॉन प्रोवाइड कराता है आपको, नॉर्मली वो प्रोवाइड करता है आपके 2600 से 2700 रुपये के अंदर में, ठीक है, मतलब 2600 to 2700 के बीच में। नाउ अब आप लोगों को पता ही होगा, और जिन लोगों को नहीं पता बता देना चाहता हूँ कि अभी जिस टाइम पे मैंने खरीदा, यानी कि आज से 2-3 दिन पहले अमेज़ॉन का खुद का समर सेल चल रहा था, तो वहाँ से मैंने कुछ पैसे और बचा लिए। तो मिला जुला के मुझे इस प्रोडक्ट पे 45% का डिस्काउंट मिला है। और इस 45% वाले डिस्काउंट पे मैंने जो है अमेज़ॉन से वो मैंने इस कीबोर्ड को मैंने ख़रीद लिया है। सो चलिए इसको अनबॉक्सिंग करते हैं। तो यहाँ से देखिए, यहाँ पे इसको खोलने का जगह है, मैं यहाँ से इसको खोल देता हूँ। ओके, मैंने इसको खोल दिया यहाँ से। और क्या करना बाकी है, और यहाँ पे ओके, सो मैंने इसको यहाँ से खोल दिया और मैं अभी इसको हाँ, तो मैं इसको अभी यहाँ से ये मैं इसका सेलो टेप हटा देता हूँ। और ये देखिए गाइस, मैंने अपना ये बॉक्स खोल दिया। इसको मैं ऐसे रखता हूँ ताकि आप लोगों को ज़्यादा दिखाई देगा, और इसको ऐसे खोल दिया। सो गाइस, दिस इज़ माय रेड गियर मैकेनिकल कीबोर्ड। तो गाइस देखिए कितना अच्छा कीबोर्ड है। अरे कंट्रोल योरसेल्फ लक्ष्मण, कंट्रोल योरसेल्फ। सो यहाँ से मैं
अब अपना कीबोर्ड को निकालता हूँ। देखिए ये मैंने निकाला अपने कीबोर्ड को। तो कीबोर्ड को रखते हैं साइड में। तो यहाँ पे मैं रख दी इसको साइड में। और अब बारी है ये बताने की कि इस बॉक्स में और क्या क्या अजूबे चीज़ें हैं। ठीक है, तो देखिए सबसे पहला तो है यहाँ पे बहुत ही कमाल की चीज़ है। देखिए यहाँ पे 2 चीज़ें आपको मिलती है। पैकेट दिया गया है, इस पैकेट को मैं खोल देता हूँ 1 सेकेंड। तो इस पैकेट के अंदर में जो है वो 2 चीज़ें दी हैं। देखिए सबसे पहले चीज़ मैं आपको दिखाता हूँ, ये दिया हुआ है एक कुछ मेटल का। अब आप लोग पूछ जाओगे कि ये मेटल का चीज़ मैं क्या करूँगा, राइट? तो कुछ नहीं करूँगा ये मेटल की चीज़ को। बेसिकली ये मेटल का जो चीज़ है ये की निकालने के लिए। देखा, इसको मैं अच्छे से एक्सप्लेन करूँगा। अभी के लिए मैं इसको अपनी पैकेट के अंदर में डाल देता हूँ। और इस पैकेट के साथ एक और चीज़ मिली हुई है, आई थिंक आप लोग नहीं देख पा रहे होंगे। ठीक है, तो मैं इसको निकाल के दिखाता हूँ 1 सेकेंड। ओके, सो यहाँ पे हाँ, अच्छा, तो यहाँ पे ये एक चीज़ मिली हुई है। ये देखिए ये एक चीज़ मिली है। और ये जो चीज़ है ये एक्चुअली जो हमारा USB केबल होता है तो उसके ऊपर में कैप लगाने से मतलब वो जो हमारा पोर्ट है USB पोर्ट वो सुरक्षित रहता है। ठीक है, तो मैं इसको इसके अंदर में डाल देता हूँ। इसको हम लोग अच्छे से देखेंगे यूज़ करके, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। तो मैं अभी इस पैकेट को इसी के अंदर में रखता हूँ। देन सेकेंड चीज़ मुझे मिला है, इसे हम लोग कहते हैं हैंड रेस्ट। तो ये आप कीबोर्ड में हैंड रेस्ट लगा सकते हैं। इनफैक्ट मैं आपको लगा के दिखाऊँगा, तो अभी के लिए मैं इसको रखता हूँ। ठीक है, ओके, तो चलिए इस बॉक्स को अभी मैं करता हूँ साइड में और मैं आप लोगों को थोड़ा सा कीबोर्ड के बारे में बता देता हूँ। अब देखो, जिन लोगों को नहीं पता मैकेनिकल कीबोर्ड के बारे में, उन लोगों को मैं अच्छे से समझा देता हूँ कि मैकेनिकल कीबोर्ड एक्चुअली होता क्या है। अब देखिए गाइस, मैकेनिकल कीबोर्ड क्या होता है। सबसे पहली बात, मैकेनिकल नाम से लग रहा है कुछ मैकेनिकल होने वाला है। तो मैकेनिकल में क्या है बेसिकली कि यहाँ पे ना आप लोगों को जो है नॉर्मल कीबोर्ड में जैसे कि आप लोगों को पूरा प्लास्टिक का मिलता है, मैकेनिकल कीबोर्ड ऐसा नहीं होता है। मैकेनिकल कीबोर्ड अगर आप अच्छे क्वालिटी का खरीदते हैं, जैसे कि मैंने खरीदा हुआ है, तो यहाँ पे आपको पूरा जो बॉडी है, ये पूरा बॉडी आप लोगों को मेटल का मिलता है। मेटल का पूरा बॉडी। देखिए ये आप मैग्नेट से चेक कर सकते हैं। मैग्नेट अगर आपके पास होगा तो आप चेक कर सकते हैं, आप खरीद के अपना वाला मैकेनिकल कीबोर्ड। यहाँ से देखिए पूरा ये पूरा पोर्शन ऊपर का ये सब मेटल का बना हुआ है। ठीक है, अच्छा, अब ये तो बात हो गई भाई की के ऊपर वाले बॉडी की। अब बात करते हैं कीज़ की। देखिए जो हमारे जो नॉर्मल जो कीबोर्ड होते हैं उनमें कीज़ होती है जस्ट प्लास्टिक की, उसके अंदर में होल होते हैं, उस होल के ऊपर में की लगा हुआ होता है। एंड देन वो जो और ये पूरे कीबोर्ड के नीचे में एक रबड़ की पट्टी होती है। ये मैं बता रहा हूँ नॉर्मल कीबोर्ड में, लेकिन मैकेनिकल कीबोर्ड में ऐसा नहीं होता। मैकेनिकल कीबोर्ड में क्या होता है गाइस कि आपको सबसे पहला तो ये कीज़ मिलता है, की। ठीक है, हर एक की मिलता है की। अब कीबोर्ड है तो की तो मिलेगा ही है ना, मैं भी क्या बातें बोल रहा हूँ। तो बेसिकली की ये जो मैकेनिकल कीबोर्ड जो कीज़ होते हैं ना, ये 3 लेयर में बटे हुए होते हैं। सबसे पहला लेयर होता है आपका स्प्रिंग। वो स्प्रिंग जो कि टच करता है आपके नीचे लगे हुए मेटल में। ठीक है, स्पेशल मेटल होता है वो, और जिसके वजह से कीबोर्ड हमारा फंक्शन करता है। उस स्प्रिंग के ऊपर में लगा होता है स्विच। ठीक है, की लगा होता है। उस की के ऊपर में अलग से फिर ये प्लास्टिक की कैप लगी हुई होती है। और इसी कैप को रिमूव करने के लिए मैंने जो दिखाया था मेटल का गैजेट, वो हमें दिया गया है। तो मैं आपको दिखाता हूँ, मैं आपको दिखाई देता हूँ। इनफैक्ट जस्ट वेट फॉर अ सेकेंड, मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। तो ये देखिए, ये मैंने आपको दिखाया था, तो मैं इसको निकाल देता हूँ। ओके, हाँ, निकाल दिया। अभी मैं इसको इस मेटल को निकालता हूँ। हाँ, तो ये निकाल दिया। अभी देखिए मैं इस प्लास्टिक को साइड में रखता हूँ। हाँ, अब देखिए बहुत ही कमाल की चीज़ है। तो बेसिकली क्या है, अगर आपको मान लीजिए कोई भी की निकालना है, अगर मान लीजिए कि आपको कोई भी की निकालना, लेट्स सी मुझे मान लीजिए कि ये एरो जो की है मेरा, ये वाला की, अगर मुझे मान लीजिए ये वाला की अगर निकालना है, ये वाला की, तो मैं सिंपली क्या कर सकता हूँ, ये देखिए, ये जो इसका आपको मैं कैसे एक्सप्लेन करूँ, ये जो इसका जो ये सामने वाला जो पार्ट है कि ये सामने वाले पार्ट को की के नीचे इसमें घुसाऊँगा। इस नीचे में अगर मैं घुसा देता हूँ, ठीक है, अगर मान लीजिए मुझे ये लेट्स सी मुझे ये नीचे डाउन एरो को निकालना है, तो मैं इसके अंदर में ये जो की है वो घुसा दूंगा। और जैसे ही मैं इसको थोड़ा सा ऐसे ऊपर की तरफ पुश करूंगा तो मेरा जो की का जो कैप है वो निकल जाएगा। अब आप बोलोगे ये करके क्या फ़ायदा मिलेगा? ये करके फ़ायदा ये मिलेगा, इससे कभी मान लीजिएगा आपका ये ऊपर का की अगर पसंद नहीं आ रहा, की कैप, ये जो कैप है वो पसंद नहीं आ रहा आपको, तो आप इसको बदलवा सकते हैं बहुत ही यूज़फुल तरीके से। ओके, तो ये मैंने आप लोगों को बता दिया इसके फंक्शन के बारे में। ओके, सो नाउ अब बारी है आप लोगों को और भी चीज़ें दिखाने की। तो चलिए मैं सबसे पहले आप लोगों को ये जो है इसको मैं अंदर रख देता हूँ। ठीक है, जस्ट वेट।
ओके गाइस, सो मैं सबसे पहले ये अंदर का जो इसका जो USB जो कैप है मैं इसको यूज़ नहीं करूँगा और आप लोग को भी यूज़ नहीं करना चाहिए। जस्ट ये ब्रांडिंग के लिए मतलब इन लोगों ने दिया है एडिशनल चीज़। वैसे भी ब्रांडेड कंपनी फालतू चीज़ें देने में बड़े माहिर होते हैं। जस्ट जोकिंग, दिल पे मत लेना। ओके, सो हाँ, सो ये है जैसे कि फॉर एग्जांपल ये मेरा USB पोर्ट है। अगर ये USB पोर्ट अगर मान लीजिए खाली रहता है तो ये ख़राब होने का चिंता है। इसमें वाटर वगैरह लग के, ऑयल वगैरह लग के, इसको सुरक्षा देने के लिए, हाँ जी, सुरक्षा देने के लिए हम लोग क्या करते हैं कि ये यहाँ पे कैप दिया हुआ है। इस कैप को हम लोग इस USB पोर्ट के ऊपर में हम लोग लगा सकते हैं, जिससे कि हमारा जो USB जो पोर्ट है वो सुरक्षित हो जाएगा। देखिए मैंने आपको इसको लगा दिया, ठीक है। तो ये देखिए हमारा कितना सुरक्षित हो गया। तो बड़ी ही बेतुकी चीज़ लगी मुझे बट छोड़ ही रहने दीजिए। हाँ, सो मैं इसको भी डाल देता हूँ अंदर ताकि ये ना निकले बाहर। और क्या, हाँ, अब बात आती है इस चीज़ की जिसे मैंने आपको बताया था हैंड रेस्ट। यस गाइस, ये है हमारा हैंड रेस्ट। अब ये किस चीज़ में काम आता है मैं आप लोगों को बताता हूँ। तो सबसे पहले मैं इसको वापस से निकाल देता हूँ, मतलब ये जो पैकेट है इसके अंदर से मैं निकाल देता हूँ। थर्माकोल का पैकेट दिया हुआ इन लोगों ने, तो निकल जा। हाँ, शांति से निकल गया। ओके, तो बेसिकली क्या है मैं आपको दिखा देता हूँ। बहुत ही सिंपल सी चीज़ है, कोई ज़्यादा वो नहीं। अभी देखिए आपको मान लीजिए कि ये कीबोर्ड ऊंचा है तो थोड़ा सा आपको ऐसे टाइपिंग करने में आपको हाथ को मतलब कंफर्टेबल फील देने के लिए यहाँ पे आप इसको इस तरीके से कीबोर्ड में यूज़ कर सकते हैं। तो मैं आप लोगों को लगा के भी दिखाऊँगा। लगाने के लिए आई थिंक लगाने के लिए आपको इसको पलटना पड़ेगा अपने कीबोर्ड को, ठीक है, पलटना पड़ेगा। हाँ, ऐसे नहीं, इसको बेसिकली आपको ऐसे रखना पड़ेगा। यस, हाँ, सो रख दिया हम लोगों ने। नाउ वैसे मुझे पता नहीं क्यों डॉक्टर वाली फील आ रही है। जस्ट जोकिंग। अच्छा, तो यहाँ पे आप लोगों को ऐसे रखना है और सबसे पहले हर एक साइड को आपको अंदर की तरफ पुश करना है। मैं आपको करके दिखाता हूँ। देखिए मैंने एक साइड का लगा दिया और दूसरे साइड का भी लॉक लगाना है, तो मैं फटाफट कर देता हूँ। ओके गाइस, ओह सॉरी, मैंने गाइस इसको उल्टा ही लगा दिया। आई एम सो सॉरी, उल्टा लग गया ये। इसको मैं सीधा कर देता हूँ। एक साइड का लगा देता हूँ सबसे पहले। वैसे गाइस ये लगाना थोड़ा सा मुश्किल है, तो आप लोग इसके साइड पर्सन का हेल्प ले सकते हैं। हाँ, साइड पर्सन का हेल्प ले सकते हैं आप। मैं इसको अपने बलबूते पे लगाऊंगा। वैसे अपने बलबूते में बल थोड़ा ज़्यादा लगाना पड़ रहा है। हाँ, तो एक तरफ का लग गया। अब बारी आई दूसरे तरफ की। दूसरी तरफ का भी लॉक लगा देता हूँ। तो हाँ, लग गया फाइनली। तो अब बेसिकली हमारे कीबोर्ड भैया का जो लुक है वो कुछ ऐसा हो गया। मैं इसको सीधा करता हूँ। कीबोर्ड भैया, ओहो, हाँ सॉरी, तो कैमरा मेरा हिल गया था। ठीक है, तो देखिए बेसिकली अब ऐसा होने से क्या होगा कि आप लोग सीधा सीधा मतलब यहाँ पे आप अपने हैंड्स को रख के, यहाँ पे आप अपने हैंड्स को रख के और यहाँ पे टाइपिंग कर सकते हैं। थोड़ा सा आपको एक कंफर्टेबल फील आएगी। ठीक है, मैंने कहा था ना कंपनी वाले बेकार चीज़ें देने में बहुत माहिर होते हैं। जस्ट जोकिंग फिर से। तो हाँ, ये देखिए बड़ा ही आरामदेह है। और इसकी एक और चीज़ मैं बताता हूँ। यहाँ पे ना नीचे में देखिए लैग दिया हुआ है, आप इस लैग को भी ओपन कर सकते हैं। इसको क्लोज ही करता हूँ। ठीक है, चलिए गाइस, मैंने आपको बहुत सारी चीज़ें दिखा दी। अब बारी है इसके और भी यूनिक फीचर्स के। तो अगर आपको पता नहीं तो मैं बता देता हूँ कि ये एक बैकलाइट कीबोर्ड है, यानी कि इसके कीज़ के ऊपर में लाइट जलती है और नॉर्मल लाइट नहीं जलती, बल्कि यहाँ पे जलता है RGB यानी कि कलरिंग सॉरी। हाँ, अच्छा, एक और चीज़ मैंने आप लोगों को नहीं दिखाई। थोड़ा सा मैं कैमरा को इधर मूव करता हूँ, थोड़ा सा। हाँ, ये देखिए गाइस, ये है वॉल्यूम नॉब। ये देखिए आपको सामने ला कर दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये है यहाँ पे वॉल्यूम नॉब दिया गया, यानी कि इसको घुमा के आप बिना कंप्यूटर को टच किए आप सीधा वॉल्यूम को कंट्रोल कर सकते हैं अपने प्यारे प्यारे हाथों से। ओके, चलिए मैं इसको रख देता हूँ फाइनली।
ओके गाइस, चलिए मैं अब इस कीबोर्ड को कनेक्ट करता हूँ लैपटॉप से एंड दिखाता हूँ इसका बैकलाइट। अब क्योंकि ये बैटरी वाला कीबोर्ड नहीं है, मतलब कि बैटरी लगाने की कोई सुविधा नहीं है, तो बेसिकली यहाँ पे आपको लैपटॉप में लगाने के बाद ही इसका जो लाइटिंग वो चालू होती है। और हाँ, ऐसे ज़्यादातर मतलब बहुत सारे जो है होते हैं गेमिंग कीबोर्ड सस्ते वाले, उनमें क्या होता है गाइस कि TKL होता है, यानी कि 10 की लेस कीबोर्ड मिलते हैं, बट यहाँ पे आपको पूरा फुल मिलता है 10 की लेस में। पता है ये जो नमपैड का जो एरिया है ना, एरिया इसको निकाल दिया जाता है। अब इससे क्या दिक्कत होती है? दिक्कत ये होती है कि अगर आप लोग एडवांस यूज़र हैं, इस नम लॉक की मदद से आप लोग क्या करते हो कि NVIDIA में कोई भी अगर मान लीजिए ग्राफिकल इंटरफेस में अगर आप पहुंच गए या कंसोल विंडो वगैरह में, तो आप इसके थ्रू लाइन बाय लाइन, वर्ड बाय वर्ड पढ़ते हो, कैरेक्टर बाय कैरेक्टर पढ़ते हो। इसका ऑल्टरनेटिव ऑप्शन है, आप NVIDIA का सेटिंग कर सकते हो, बट उतना डीप में नहीं जाऊँगा। हम लोग तो कीबोर्ड का रिव्यू करने आए हैं, ना कि NVIDIA का रिव्यू। अच्छा, और एक बात यहाँ पे देखिए, क्लिकिंग साउंड, ये स्प्रिंग की वजह से क्लिकिंग साउंड आ रही है, ये भी आप लोग को एक अलग ही प्रीमियम लुक देता है, मतलब फीलिंग देता है, लुक नहीं फीलिंग देता है। अच्छा चलिए, बहुत सारी बातें हो गई, अब लैपटॉप में कनेक्ट करके दिखाता हूँ आप लोग। चलिए गाइस, अब मैं कनेक्ट करता हूँ अपने कीबोर्ड को अपने लैपटॉप में, लेकिन लैपटॉप कहाँ है? अरे लैपटॉप है भैया, देखिए मैं थोड़ा सा कैमरा को चेक करता हूँ, तो ये है मेरा लैपटॉप, देखिए तो ये है मेरा लैपटॉप। चलिए कोई नहीं, तो मैं यहाँ पे अपना सबसे पहले कीबोर्ड का जो वायर है यहाँ पे देखिए, हाँ ये रहा वायर। इसकी वायर की क्वालिटी वैसे आप देख सकते हैं कितना मस्त क्वालिटी है, जल्दी ख़राब नहीं होगा इसका वायर। ओके, नाउ मैंने इसका ये अनपैक कर दिया। ओके, बहुत ही उलझा हुआ ये जो वायर है, बहुत ही उलझा हुआ है। हाँ, तो बेसिकली मुझे थोड़ी लड़ाई करनी पड़ी, इसको सुलझाने के लिए लड़ाई करनी पड़ी। ओके, मैं यहाँ पे अपने ये देखिए, मैं यहाँ पे अपने पोर्ट लगा देता हूँ, अपने लैपटॉप में लगा दिया। ओके, सो फाइनली लग गया। अभी देखिए बाय डिफ़ॉल्ट तो मेरे पास ऑन हो के आया था RGB, मतलब जैसे ही मैं अपने लैपटॉप को कनेक्ट कर रहा था अपने कीबोर्ड से, तो क्या हो रहा था कि यहाँ पे लाइट ऑटोमेटिकली जल रही थी। बट अगर आप लोग को लाइट अगर आपकी नहीं जलती है, तो आप लोग एक काम कर सकते हो कि आप लोग यहाँ पे FN जो की है, ठीक है, FN की यहाँ पे कहाँ है मैं आपको दिखा देता हूँ। FN की यहाँ पे क्या है, देखिए राइट साइड में जब आपका लेफ्ट एरो है, लेफ्ट एरो के बाद कंट्रोल की, कंट्रोल के बाद एप्लीकेशन की, एप्लीकेशन की के बाद FN की। तो FN की को प्रेस करना है, देन आपको एस्केप की को प्रेस करना है। जैसे आप एस्केप की को प्रेस करेंगे तो आपका जो लाइट है वो ऑन ऑफ हो जाएगा। ठीक है, अब ये ऑन है। आई थिंक आप लोग को अच्छे से नहीं दिखाई दे रहा होगा बिकॉज अभी दिन का वक्त है, बट इसमें ऑन ऑफ हो रहा है। ठीक है, अभी देखिए ऑन हो गया। यहाँ पे इस साइड में सॉरी हाँ, इस साइड में जो है आपका ग्रीन लाइट जलता है, इतने एरिया में आपका ऑरेंज, इतने एरिया में रेड, और ये जो आपका नमपैड और ये एरो वगैरह का एरिया है, इतने एरिया में पूरा आपका ब्लू लाइट जल रहा है। इसमें अगर आप लोग को इसका एनिमेशन अगर चेंज करना है तो आप FN प्लस से प्रिंट स्क्रीन की को प्रेस कर सकते हो, राइट। सो ये सारे ऑप्शंस हैं। अच्छा, ये कीबोर्ड को पसंद करने का एक और मेरा मतलब वजह है। वजह क्या है पता है गाइस? देखिए, जो बाकी जो कीबोर्ड्स होते हैं ना, मैकेनिकल कीबोर्ड्स, उनमें ये RGB वगैरह को मेंटेन करने के लिए सॉफ्टवेयर्स वगैरह मतलब यूज़ करने पड़ते हैं, क्योंकि इतना फंक्शनैलिटी होता नहीं है मतलब कीबोर्ड में। तो ऐसे केस में गाइस, अब सॉफ्टवेयर कितना एक्सेसिबल कितना अनएक्सेसिबल, तो ऐसे केस में जो है ये एक अच्छा है, क्योंकि यहाँ पे RGB में जितनी भी चीज़ें आप करना चाहते हो, मतलब मोस्ट ऑफ दी चीज़ें आप यहाँ से कर ही सकते हो FN की से। वैसे हम लोग को RGB से उतना मतलब है नहीं, ठीक है, बट कुछ लोग अगर आप लोगों को शो ऑफ करना है ऐसे RGB दिखा के किसी को, तो कर सकते हो। बाकी इसकी टाइपिंग क्वालिटी बहुत ही प्रीमियम है, बहुत ही कमाल की है। अच्छा, एक और खासियत इस कीबोर्ड की, खासियत ये है गाइस इस कीबोर्ड की, ये ऐसा कीबोर्ड है कि यहाँ पे आप लोग मल्टीपल कीज़ को एक साथ प्रेस कर सकते हो, और मल्टीपल जितने भी कीज़ को आप प्रेस करोगे वो सारे के सारे की वर्क करेंगे। आप प्रैक्टिकल करके देखें ना, जो लो क्वालिटी के जो कीबोर्ड्स होते हैं उनमें सारे के सारे कीज़ यानी कि मल्टीपल कीज़ एक साथ वर्क नहीं करते। यानी कि अगर आप A-S-D-F अगर तीनों एक साथ दबाते हो तो वही की काम करेगा जिसको आपने पहले दबाया, तो कोई की काम नहीं करेगा। लेकिन यहाँ पे आप जितने की को दबाते हो सारे के सारी की बारी बारी से वर्क करके अपना काम करते हैं। यानी कि अगर मैं यहाँ पे A-S-D-F-G को एक साथ अगर मैं यहाँ पे प्रेस कर दूँ तो सारे के सारे जो की हैं वो साथ में वर्क करेंगे, और सारे के सारे जो लेटर्स वो टाइप हो जाएंगे। ओके, सो ये सारे इसके फीचर्स हैं।
तो गाइज मैंने आप बहुत कुछ बता दिया है इसके बारे में। थोड़ा सा मैं इसका ट्रांजिशन भी आप लोगों को दिखा देता हूँ। इसमें कितने, इसमें पूरे 22 टाइप्स के एनिमेशन है, 22 टाइप्स के। तो मैं यहाँ पे FN की को प्रेस कर रहा हूँ और इसके बाद प्रिंट स्क्रीन की को देखिए, ये देखिए एक अलग एनिमेशन आ गया थोड़ा, ठीक है। यहाँ पे क्या है कि मैं की को जब प्रेस करूँगा तो एनिमेशन होगा, ठीक है, इस तरीके से। एक और है यहाँ पे देखिए, ये लाइट ऑन ऑफ हो रही है, और है इसमें बहुत सारे हैं, बहुत सारे। तो यहाँ पे देखिए ये एनिमेशन भी बहुत कमाल का एनिमेशन है। ये एनिमेशन थोड़ा सा वेव टाइप का एनिमेशन है, ओके। सो बहुत सारे चीज़ें मैंने आप लोगों को दिखा दी। बहुत ही कमाल का कीबोर्ड है, बहुत ही प्रीमियम क्वालिटी देता है। और लास्ट में वीडियो के अंत में आप लोगों को सुनने को मिलेगा इसका टाइपिंग टेस्ट, यानी कि टाइपिंग करने पे कैसी साउंड निकलती है। चलिए देखते हैं। एंड अगर वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करिएगा। दोस्तों में शेयर करना मत भूलिएगा। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाके अमेज़न से खरीद लीजिए अगर आप लोग खरीदना चाहते हैं तो। ओके गाइस, सो मिलते हैं अगली वीडियो में। गुड बाय।